नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल मिस्टर बिस्ट टेक्निकल में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे HP P1108। तो दोस्तों आज हमारे पास ये प्रिंटर आया हुआ है एक, ठीक है, HP का। तो चलिए इसको ऑन करके देखते हैं दोस्तों इसमें क्या समस्या है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे हम इसको ऑन करते तो इसमें एक बहुत भयंकर साउंड दोस्तों इसमें आ रहा है प्रिंटर में। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना है, बहुत गंदा साउंड इसमें आ रहा है। तो किस चीज़ का साउंड है दोस्तों, तो चलिए हम आपको लोगों को खोल के एक बार दिखाते हैं, ठीक है। तो अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें, ताकि आप लोगों के लिए और अच्छे अच्छे वीडियो हम लेके आ सकें दोस्तों। तो दोस्तों कैसे इस प्रिंटर को खोलेंगे हम आज, क्या इसमें समस्या है, वो सारा कुछ आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए जैसे आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं, मैं भी प्रिंटर को यहाँ पे कैसे करके ओपन कर रहा हूँ, ठीक है। ध्यान से आप लोगों ने देखना है। तो यहाँ पे दोस्तों अभी प्रिंटर हमारा ओपन हो रहा है। अब हमें ये फॉल्ट पकड़ना है कि ये फॉल्ट कहाँ से आ रहा है दोस्तों इसमें, ठीक है। एक कट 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 के जैसा जो साउंड आता है दोस्तों, ये आ रहा है बहुत बुरा साउंड इसमें। और दोस्तों ये आता है हमारे क्या क्या बोलते हैं, ड्राइव गियर से। अब आप लोगों को ये पता नहीं ड्राइव गियर कहाँ पे होता है, ठीक है। या तो हमारा मोटर गियर, जो ड्राइव गियर बहुत सारे आते हैं इसमें, ठीक है। एक जो मोटर के बगल में लगा रहता है, तो एक वो गियर की भी कभी कभी इसमें समस्या आ जाती है, ठीक है। तो कभी कभी क्या होता है दोस्तों, इसमें सारे गियर सेट हमें इसको में चेंज करने पड़ते हैं। तो चलिए पहले फाइंड आउट कर लेंगे हम इसमें कौन सा मेन गियर हमारा जो अभी ख़राब है। तो देखिए दोस्तों यहाँ से हम प्रिंटर को ओपन कर लेंगे एक बार, सारा कुछ चेक करके आप लोगों को एक बार दिखा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे ऊपर देख लीजिएगा दोस्तों, ये देख लीजिएगा यहाँ पे, ये झटके झटके मार मार के दोस्तों चल रहा है। तो इसका मतलब हमारे गियर इसमें ख़राब है दोस्तों, ठीक है। इसमें एक है दो गियर मेन इसमें ख़राब हो जाते हैं सारे। एक तो ड्राइव गियर है हमारे यहाँ पे जो मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ अभी, ठीक है। बाकी दोस्तों इसके बाद पूरा वो करेंगे हम इसको दूसरे में देख लीजिएगा आप लोग यहाँ पे ध्यान से। इसके अंदर हमारा प्रेशर रोलर दोस्तों पूरा ख़राब हो चुका है, वो भी हमारे इसमें ख़राब है, वो भी हम चेंज करेंगे। तो चलिए कैसे कैसे उसको ओपन करते हैं, ये हम आप लोगों को आज इसमें बताएंगे। तो चलिए गाइस, सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका लॉजिक कार्ड यहाँ से हटा देंगे एक बार, ठीक है। लॉजिक कार्ड हमें यहाँ से हटा देना है इसका। अब दोस्तों इस प्रिंटर में क्या होता है, कहीं कहीं बहुत सारी समस्याएं आती हैं, बहुत ज़्यादा दिक्कतें आती हैं, अलग अलग फॉल्ट होता है दोस्तों हर चीज़ का। तो दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का यार, आप लोगों की सहायता से, आप लोगों की सफलता या हमारी सफलता है, ठीक है। तो आप लोगों का सबका इतना प्यार रहा, तो आज हमारे सब्सक्राइबर पूरे 1450 सब्सक्राइबर दोस्तों हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी के लिए। तो दोस्तों चलिए यहाँ पर हम क्या करेंगे दोस्तों, अब ये जितने भी इसके कनेक्शन है हमारे फ्यूजर के, वो सारा कुछ हम यहाँ से हटा देंगे, क्योंकि हमें इसका जो है कि टेफ्लॉन और प्रेशर रोलर दोनों चेंज करेंगे। और उसके साथ साथ दोस्तों जो इसमें साउंड आ रहा है उसका भी हम इसमें समाधान निकालेंगे इस वीडियो में। तो ये रहा दोस्तों, यहाँ पे भी ध्यान से देख लीजिएगा आप लोग, वे सारे हमें यहाँ से जो इसकी केबलें हैं सब कुछ हमें यहाँ से हटा देना है, ठीक है। तो जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे इसके स्क्रू होते हैं यहाँ पे, एक हमारे यहाँ नीचे होता है और दो हमारे उसके दूसरे साइड में दोस्तों यहाँ पे होते हैं स्क्रू। तो सारे स्क्रू हमें क्या करें, रिमूव करने हैं। तो ये देख लीजिएगा, अभी आप लोगों ने जो इस वीडियो में देखा यहाँ पे क्लाइंट आ रखे थे वो, तो उन्हीं का दोस्तों प्रिंटर अभी हो रहा है, इसमें टाइम लगेगा अभी। तो चलिए फटाफट हम इसको रिमूव करते हैं और फिर मिलाते हैं आप लोगों को उस पार्ट से जो उसमें बहुत सारा ख़राब हो रखा है, ठीक है। तो चलिए अब कैसे उसको निकालेंगे, हम यहाँ से ध्यान से देख लेना आप लोग। यहाँ से हम इसको हल्के से ऊपर करेंगे, एक तो सारे कनेक्शन हम यहाँ से हटा देंगे दोस्तों। देख लीजिएगा मेरा हाथ, देख लीजिएगा कैसे मैं कर रहा हूँ यहाँ से, और ये फ्यूज़र निकल के हमारी बाहर आ गई है। तो दोस्तों अभी हमें फ्यूज़र पर काम नहीं करना है अभी, ठीक है। ये देख लीजिएगा क्या क्या इसके अंदर है, इसको हमने हमारे निकाले हुए स्क्रू में दोस्तों। तो अभी मैं आप लोगों को एक बार खोल के दिखाता हूँ यहाँ पे फ्यूज़र इसकी। तो चलिए यहाँ पे दोस्तों दो स्क्रू होते हैं हमारे, वो भी हमें फटक से यहाँ से रिमूव कर देने हैं फटाफट।
रिमूव करके दोस्तों मैं बताता हूँ कितनी समस्या इस प्रिंटर में है। इसमें दोस्तों 2 प्रकार की समस्या इस प्रिंटर में। तो दोस्तों जैसे आप यहाँ पर अभी देख पा रहे हैं फ्यूजर है हमारे पास। चलिए इसको एक बार टॉप कवरेज को ओपन कर लेता हूँ मैं, ठीक है। तो ये ओपन कर दिया दोस्तों हमने इसको यहाँ से। अब क्या क्या दोस्तों समस्या इसमें ये देख लीजिए, यहाँ पे ध्यान से देखना, ये जो रेड कलर का हमारे यहाँ पे प्रेशर रोलर है, मेन समस्या जो हमारे दोस्तों अभी इसमें भी आ रही है, ठीक है। तो ये भी हमें दोस्तों यहाँ पे चेंज करना है। सारा कुछ हम आज आप लोगों को बताएंगे इस वीडियो में, तो ध्यान से आप लोगों को देखना है। तो चलिए दोस्तों, जो सबसे ज़्यादा समस्या आ रही है, जो साउंड आ रहा है, ठीक है, इतना गंदा जो साउंड इस प्रिंटर में आ रहा है, जो कट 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 जो आवाज़ आती है दोस्तों। तो यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों, ड्राइव गियर इसका मेन, ये भी पूरा कटा हुआ है यहाँ पे। तो दोस्तों ये भी हम आज चेंज करेंगे। तो पूरा दोस्तों देख लीजिएगा, ध्यान से देख लीजिएगा क्या हालत हमारी फ्यूजर की और की यहाँ पे प्रेशर वाला पूरा हमारा ख़राब हो चुका है। थोड़ा दोस्तों थोड़ा माफ़ी चाहता हूँ यार, बहुत साउंड आ रहा है बहुत बाहर से, तो उसके लिए माफ़ कीजिएगा थोड़ा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम कैसे इसको खोलते हैं आज, वो भी हम आप लोगों को इस वीडियो में बताएंगे गाइस। तो ये देख लीजिएगा यहाँ पे हमारा ये हमारा तो ड्राइव गियर है पूरा, इस साइड में गियर ट्रेन जिसको बोलते हैं। तो सारा हम यहाँ से इसको खोल देंगे। इसमें 3 से 4 स्क्रू बोलते हैं दोस्तों, सारे हमें यहाँ से ओपन करने हैं वो। चलिए तो फटाफट से हम उसको ओपन करते हैं, फिर मिलाते हैं आप लोगों को। तो ये देख लीजिएगा दोस्तों यहाँ पे, इसको दोस्तों आराम से आपने निकालना है, जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है, ठीक है। तो ये देखो दोस्तों यहाँ पे ये हमारा जो गियर सेट है पूरा, ये हम यहाँ पर निकाल चुके हैं, ठीक है। ये पिन आपने ध्यान देना है, कभी निकल जाए तो ये देखना है कि कहाँ पर लगती है, ठीक है। ध्यान से देख लीजिएगा इस वीडियो को। अक्सर कई लोग दोस्तों यहाँ पर गलतियाँ कर जाते हैं, ये स्प्रिंग लगाते नहीं है इसके अंदर, स्प्रिंग लगाते हैं तो बहुत बड़ी समस्या आ जाती है दोस्तों। तो दोस्तों देखो यहाँ पे, ये देखो यहाँ पे ध्यान से देखना है दोस्तों। ये लोगों ये गियर दोस्तों यहाँ पर ख़राब है, इसका भी हटा देता हूँ इसको यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद ये हम लगाएंगे एक बार इस पर नया वाला गियर, क्योंकि हम चेक करके देखेंगे कि इस गियर को लगाने से हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो पा रही है या नहीं। तो फिर हम आगे की प्रक्रिया भी इसमें शुरू करेंगे, ठीक है। तो आप लोगों को वीडियो ध्यान से देखना है, कमेंट करने, अपने प्यारे प्यारे कमेंट हमें करते रहें आप लोग, ताकि हमें भी थोड़ा प्रोत्साहन जिसको बोलते हैं मिल सके दोस्तों। खुशी होती है यार जब आप लोग अच्छे अच्छे कमेंट इसमें करते हैं गाइस। तो दोस्तों ये हमारे पास पुराना ड्राइव गियर है, अब लगा लेते हैं दोस्तों हम इस पर एक नया ड्राइव गियर इस पर, ठीक है। अब कैसे करके इसको लगाना है दोस्तों, ये भी आप लोगों को इस वीडियो में देखना है, ध्यान से देख लीजिएगा आप लोग यहाँ पे, तो कैसे करके मैं इस गियर को इस पर लगा रहा हूँ। तो ये देख लीजिए यहाँ पे गंदगी काफ़ी ज़्यादा जमी हुई इसके अंदर। तो दोस्तों जो हमारे ये वाइट वाला गियर होता है, कभी कभी ये भी ख़राब हो जाते हैं, ठीक है। ये देख लीजिए हमारे यहाँ पर लग चुका है। जो मेन गियर दोस्तों हमारे यहाँ पे जो होता है, ये इसके नीचे वाला गियर है जिस पे बेल्ट लगी पड़ी दोस्तों। यहाँ पर ध्यान से देख लीजिएगा आप लोग, क्योंकि कभी कभी ये गियर ख़राब हो जाता है, इससे भी ये दिक्कतें आ जाती हैं। ये देख लीजिएगा यहाँ पे, थोड़ा दिखा नहीं पा रहा हूँ आपको, ये ध्यान से देखना आप लोग यहाँ पे। ये देखो दोस्तों यहाँ पे ये, ठीक है, ये ड्राइव गियर हमने यहाँ पे लगा दिया। तो चलिए थोड़ा इस पर ऑयलिंग भी कर लेते हैं, क्योंकि एक सूख जाता है तो थोड़ा उससे भी दिक्कत आ जाती है। तो चलिए एक बार पूरा ऑयलिंग करते हैं थोड़ा इस पर प्रिंटर पे, कि जहाँ जहाँ इसका पार्ट मूव करते हैं दोस्तों, ठीक है। ये हमारा कार्ट्रिज लीवर का है, तो यहाँ पे थोड़ा हम ऑयलिंग करेंगे दोस्तों। ये देखो जो 20 वाला गियर है दोस्तों, ये भी इसमें ख़राब हो जाता है, ठीक है। ये भी ख़राब होता है, तो तब भी आप लोगों के यही प्रॉब्लम शो करता है इसमें। तो चलिए दोस्तों, जब तक हम इसको ग्रीसिंग करते हैं या ऑयलिंग करते हैं, तब तक आप लोग हमारे चैनल पर जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर लीजिएगा, शेयर कर लीजिएगा, और बेल आइकन को दोस्तों ज़रूर दबाएगा, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को बहुत जल्दी से मिल सके। तो दोस्तों जैसे आप अभी यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये हमारा प्रिंटर है P1108, ठीक है। अब हम दोस्तों इसमें क्या करेंगे, ऊपर का कवर इसके ऊपर लगा देंगे प्रॉपर तरीके से, ठीक है। ध्यान से लगाना, आपने जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है, ठीक है। आप चाहे तो खड़ा करके लगा सकते हैं, या चाहे आप तो नीचे लेटा करके इसको लगा सकते हैं दोस्तों। ध्यान ये रहे कि यहाँ पर कि आपके गियर जो है कि बाहर नहीं गिरने चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर ध्यान से देख लीजिएगा आप लोग, ये हमारी गियर ट्रेन है पूरी, कैसे इसको फिट करते हैं हम लोग। अब दोस्तों हमने इस पर गियर ड्राइव को लगा दिया है। अब लगाने के बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, इसमें इसके स्क्रू को हम फिट कर देंगे
प्रॉपर तरीके से। दोस्तों आपने यहाँ पे बिल्कुल ध्यान से रखना है, जब भी आप इस गियर को खोलते हैं तो सारे स्क्रू आप लोगों को इसमें टाइट कर देने हैं, क्योंकि अगर प्रॉपर तरीके से इसको टाइट नहीं करोगे तो हमारा कोई भी गियर इसमें टूट सकता है। तो इसलिए आप लोगों को ध्यान से सारे गियर जितने भी इसमें, सॉरी माफ़ कीजिएगा, जितने भी इसमें स्क्रू होते हैं सारे आपको फुल टाइट इसमें कर देने दोस्तों, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, जैसे आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये हमने नया ड्राइव गियर इसमें लगा दिया है। तो दोस्तों अभी ये हमारा फ्यूजर है अभी, ठीक है। थोड़ा इस पर भी हम काम करके आप लोगों को दिखाते हैं क्या हमने इसमें चेंज करना है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम इस साइड की ये वाली जो हमारी ग्रीन से कलर की केबल दिखाई दे रही है, इसको हम यहाँ से ओपन कर देंगे। तो ये दोस्तों ये हमने हटा दी यहाँ पे। और दोस्तों अब यहाँ पे हमें क्या करना है, जो हमारी इस साइड में इसके लीवर लगे हैं इनको हम यहाँ से हटा देंगे, जो स्प्रिंग है लीवर की। तब जाके दोस्तों हमारी फ्यूजर अलग हो जाती है। मैंने कई वीडियो में आप लोगों को बताया इसमें, ठीक है। तो आप लोग ध्यान से देख लीजिए यहाँ पे कौन सी स्प्रिंग कहाँ पर लगनी है, कौन सा पार्ट कहाँ पर लगना है, ये सारा कुछ आप लोगों को देखने को मिल रहा है दोस्तों इस वीडियो में। तो दोस्तों अभी हमारी जो मेन समस्या दूसरी है, ठीक है। ये देख लीजिएगा गाइस, यहाँ पे हमारा प्रेशर रोलर है। ये हालत दोस्तों इस प्रेशर रोलर की यहाँ पे हो रखी है पूरी। तो दोस्तों इसमें पता है क्या होता है कि इसमें जो हमारा गियर है, गियर हमारा वही पुराना इसमें लगता है। ये देखो यहाँ पे तो पूरी पन्नी दोस्तों इसकी निकल चुकी है और ये पूरी तरह से ख़राब हो चुका है। क्योंकि क्या होता है इसमें जब हम पेपर निकालते हैं तो हमारे पेपर इसी में अंदर रोल होना शुरू हो जाते हैं। तो इससे भी दोस्तों काफ़ी सारी दिक्कत आती है। तो यहाँ पर लगाएंगे दोस्तों हम। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर जैसे आप देख पा रहे हैं प्रेशर रोलर हमारा चमचमाता हुआ एकदम नया है, ठीक है। ये लगा देंगे हम इसके ऊपर। तो दोस्तों ये अनबॉक्सिंग भी यहाँ पे हो रही है अभी प्रेशर रोलर की, आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा यहाँ पे। तो दोस्तों हम क्या करेंगे, इसमें गियर जो हमेशा जो है मैंने पहले बताया था पुराना इसमें लगाते हैं हम लोग, ठीक है। नया नहीं लगाना पड़ता इसमें। तो ये गियर ख़राब नहीं होता, सिर्फ हमारे जो रबड़ जो इसकी वो ख़राब हो जाती है। तो इसमें हम गियर नया ही नहीं लगाएंगे, प्रेशर रोलर नया लगाएंगे तो गियर हमारा पुराना ही इसमें लगेगा दोस्तों। तो देखो दोस्तों यहाँ पे इसको थोड़ा सा ऑयलिंग कर देंगे यहाँ पे लगा के, ठीक है, ताकि प्रॉपर तरीके से मूवमेंट करे ये हमारा, कुछ भी दिक्कत ना हो, टाइट ना चले, स्मूथ बिल्कुल चले। तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पे ऑयल वगैरह लगा लेते हैं हम लोग, ठीक है, ग्रीसिंग कर लेते हैं। तो आप लोग भी कर लीजिएगा जब भी प्रेशर रोलर आप फिट करते हैं इसमें। तो देखो दोस्तों यहाँ पे अभी हमने इसका प्रेशर रोलर इसमें लगा दिया, ठीक है। ये ध्यान से देख लीजिएगा आप लोग यहाँ पे, बिल्कुल स्मूथ घूम रहा हमारा यहाँ पे। आप लोगों ने प्रॉपर तरीके से पूरा चेक कर लेना है इसको। ये देख लीजिए यहाँ पे ध्यान से। अब जो दोस्तों हमारे इसमें पेपर फंसने की जो समस्या इसमें भी आ रही थी वो भी हमारी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। कस्टमर के दो डिमांड थे हमसे, क्योंकि पहले क्या था इसमें साउंड आता था, दूसरे में क्या था दोस्तों, जब साउंड आता था लेकिन जब प्रिंट करते थे तो प्रिंट अंदर जाके इसमें फंस जाता था। तो सारी प्रॉब्लम हमने इसमें सॉल्व कर दी है कस्टमर की, ठीक है। तो ये रहा दोस्तों हमारी टेफ्लॉन एकदम बिल्कुल नहीं है अभी, टेफ्लॉन में हमारी कोई भी समस्या भी नहीं है दोस्तों। तो चलिए एक बार इस टेफ्लॉन को दोस्तों हम खोल लेंगे, और खोल के क्या इसको क्लीन करेंगे, इसको भी थोड़ा ऑयल वगैरह यानी इसकी थोड़ा मालिश अच्छी तरह से हम इसमें कर देंगे दोस्तों, ठीक है। तो ये भी हमें ध्यान रखना है, जब भी आप लगाएं तो एक बार टेफ्लॉन को ज़रूर खोलें, सारा उसमें जो ग्रीसिंग वगैरह आपको करनी है सारा कुछ कंप्लीट करके तब दोस्तों आप इसको चेक कर लीजिएगा लास्ट फाइनल में। तो दोस्तों ये हमारे पास यहाँ पे ग्रीस है अभी, ठीक है, ग्रीसिंग बोलते हैं उसको। तो जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मैंने इसके ऊपर लगा दिया प्रॉपर तरीके से। अब लगाने के बाद दोस्तों हम टेफ्लॉन वही लगाएंगे जो हमारे इसमें थी पहले लगी हुई, इसमें टेफ्लॉन हमारी नहीं है इसमें, ठीक है। तो चलिए कैसे इसको लगाते हैं, कौन सा साइड कहाँ लगता है ये भी आप लोगों को विशेष ध्यान इसमें देना है, ठीक है। टेफ्लॉन हमारे दो हिस्से होते हैं, देखो ध्यान से। एक तरफ हमारा जो ब्लैक होता है तो ब्लैक वाला हिस्सा में हमेशा जो हमारा प्रेशर वाले की रबड़ होती है उसके साइड दोस्तों लगानी होती है वो, ठीक है। टेफ्लॉन उल्टा मत लगाएगा कभी। तो देखो दोस्तों यहाँ पे टेफ्लॉन भी हमारी प्रॉपर तरीके से लग चुकी है। अब थोड़ा दोस्तों इस पर जो बाहर ग्रीसिंग वगैरह लगा होगा वो सारा हम साफ कर देंगे कपड़े से। तो चलिए लगाते हैं इसको ऊपर हम फटक से।
आप लोगों को। तो ठीक है दोस्तों, जब तक हम इसको लगाते हैं, दोबारा एक बार फिर से बोल रहा हूँ, चैनल को लाइक कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, शेयर कर लीजिएगा और बेल आइकन को दोस्तों ज़रूर दबाएगा, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को जल्दी से जल्दी मिल सके। ठीक है भाई, नोटिफिकेशन जाएंगे तो व्यूज़ आएंगे अच्छे खासे। ठीक है, अब कई लोगों के पास नोटिफिकेशन जाता है, कई के पास नहीं जा रहा दोस्तों, इसलिए व्यूज़ आजकल हमारे कम हो रहे हैं, सब्सक्राइब भी थोड़े कम हो रहे हैं दोस्तों। तो करो यार, वीडियो जब भी आए तो सब्सक्राइब करने में कुछ नहीं जाता, आप लोगों का कोई पैसा नहीं लगता दोस्तों इसमें। ठीक है, फ्री में हम आप लोगों के लिए वीडियो बनाते हैं, तो मेहनत लगती है दोस्तों इसमें, तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा यार। तो दोस्तों यहाँ पर देख लीजिएगा, अब कैसे हम इस पिन को इसमें लगा देंगे हम इसकी दोनों साइड से हमें इसको प्रॉपर तरीके से लगा देना दोस्तों। और लगाने के बाद हम इसमें स्प्रिंग इसको टाइट कर देंगे, इस स्प्रिंग को। तो ये देख लीजिएगा यहाँ पे स्प्रिंग बिल्कुल टाइट हो चुके हैं दोस्तों। और अब जैसे हमने केबल खोली थी इसकी, कुछ उसी प्रकार हम इस केबल को वापस से लगा देंगे अपने फ्यूजर में। तो दोस्तों ये यहाँ पर लगती है, ध्यान देना आपने, कहीं उल्ट दूसरी जगह नहीं लगाना इसको। और ये प्रॉपर तरीके से हमारे यहाँ पे फिट हो गई है गाइस। तो चलिए दोस्तों, अब बारी आती है हमारी टॉप कवर लगाने की। तो दोस्तों आप जब भी इसको लगाओगे तो थोड़ा हल्का सा इसको साफ़ ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक है, मिट्टी वगैरह रस्ट होती है। तो ये दोस्तों ये हमारे यहाँ पे निकल चुकी है इसकी गरारी है। तो चलिए इसको भी लगाते हैं अच्छे ढंग से। ये देख लीजिएगा, हमने यहाँ पे इसको लगा दिया है और वापस से इसको कवर कर देंगे दोस्तों अपने फ्यूज़र को। ठीक है, तो मैं भी जो बात कर रहा था दोस्तों, बड़ी मेहनत लगती है यार वीडियो बनाने में ना, काफ़ी टाइम लग जाता है एक एक चीज़ के बारे में आप लोगों को बताना। तो आप लोगों को बस काम है दोस्तों, सिर्फ हमें लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें यार। काफ़ी लोग देखते हैं, मैं क्या होता है कि खाली वीडियो देखते हैं लेकिन लाइक पर सब्सक्राइब नहीं करते यार। सब्सक्राइब कर लिया करो मेरे भाई लोगों। ठीक है भाई, आप हैं तो हम हैं यार, एक सब्सक्राइब करने में कुछ नहीं जाता दोस्तों, ज़रूर करें सब्सक्राइब। जब भी हमारे वीडियो आपके होम पेज पर आए तो एक बार ज़रूर दोस्तों उस पर क्लिक करें। तो देख लीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे ये हमारा टेफ्लॉन और प्रेशर रोलर बिल्कुल प्रॉपर तरीके से फिट हो चुका है यहाँ पे, और ये अच्छी तरह से दोस्तों यहाँ पे वर्क कर रहा है। देख लीजिएगा, अच्छा सा घूम रहा है। तो इसका मतलब अब इसमें हमारी कोई भी समस्या नहीं आएगी दोस्तों। ठीक है, कोई भी समस्या हमारी इसमें नहीं आएगी। अब ये ध्यान से देख लीजिएगा आप। तो चलिए इसको करते हैं हम फिट। अब कैसे इसको फिट किया जाता है, इसके ऊपर भी मैं काफ़ी वीडियो बना चुका हूँ दोस्तों। ठीक है, तो ये हमारा ड्राइव गियर यहाँ पे लग चुका है। तो चलिए फटाफट प्रिंटर को हम पैक करते हैं एक बार। सारे इसको हम इसमें लगा देंगे, इसको हमें एक भी इसमें ढीला नहीं छोड़ना है। ठीक है, फ्यूज़र का हमें तो बिल्कुल टाइट लगाना है दोस्तों, क्योंकि जब फ्यूज़र घूमती है ना तो ये गियर आपस में इधर उधर रगड़ सकते हैं। ठीक है, तो रगड़ के जो टूट जाएंगे तो फिर समस्या और खड़ी हो जाएगी हम लोगों के सामने। तो ये देखिएगा दोस्तों, यहाँ पे ये सारे स्क्रू हम अभी यहाँ पे टाइट कर रहे हैं यहाँ पे। और टाइट करने के बाद दोस्तों हम लगा देंगे साइड के सारे कनेक्शन, इसके जितने भी कनेक्शन दोस्तों हमने यहाँ पे खोले थे सारे हम वापस से इसमें लगा देंगे। ये देख लीजिएगा, यहाँ पे जो जहाँ से आप खोलते हैं उसको आपने प्रॉपर तरीके से वहीं पर दोस्तों उसको लगाना है। ठीक है, तो ये देख लीजिएगा, यहाँ पे सारा कुछ एकदम फिट हो चुका है इसमें। ठीक है, अब इंतज़ार है तो लॉजिक बोर्ड लगाने का दोस्तों यहाँ पे। तो चलिए इसको भी हम फटक से लगा देते हैं, कस लेते हैं दोस्तों इसके भी स्क्रू हम। ठीक है, फिर हम आप लोगों को चेक करके दिखाएंगे इस प्रिंटर में कि वही समस्या इसमें अभी भी बनी हुई है या नहीं, या हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। तो सारा कुछ दोस्तों आप लोगों को इस वीडियो में देखने को मिल रहा है बिल्कुल। ठीक है, तो चलिए फटाफट से हम इसको पैक करते हैं। ऊपर का टॉप कवर दोस्तों हमने इसमें लगा दिया है। ठीक है, अब दोस्तों हम क्या करेंगे, इसमें सेल्फ टेस्ट इसका निकालेंगे। देख लीजिएगा, प्रिंटर में दोस्तों हमारा कोई भी साउंड नहीं है। ठीक है, ये देख लीजिएगा यहाँ पे,
प्रॉपर तरीके से स्मूथ ढंग से हमारी मशीन यहाँ पे अभी वर्क कर रही है। और ये पेपर गया दोस्तों अंदर, ठीक है, और एकदम फर्स्ट क्लास प्रिंट होके दोस्तों यहाँ पे बाहर आ चुका है। तो दोस्तों ये टेस्ट पेज है हमारा, ठीक है, इसका मतलब हमारे प्रिंटर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों। तो ये जो हमारा ड्राइव गया था दोस्तों, मेन समस्या हमारी इसी में आ रही थी, ठीक है। अरे ये भी था दोस्तों, हमने ये भी इसका चेंज कर दिया है, दोनों के अराउंड दोस्तों हमने इसमें चेंज कर दिया, ठीक है। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें, ताकि आप लोगों के